देखिए मेरे हाथों में दुर्वा घास है और तुलसीदास जी ने इसको बहुत अच्छे से वर्णन किया है उन्होंने। और इसको अमृता भी बोलते हैं, गौरी भी नाम है इसका। और ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको अभी, ये बहुत ही जब उखाड़ेंगे तो बहुत लच्छा टाइप को करता है, बहुत बड़ा। तो ये असली, इसमें औषधीय गुण बहुत अच्छा है, भरपूर मात्रा में है। और जो दूसरे वाला टाइप्स के होते हैं उसमें थोड़ा सा कम रहता है, तो इसमें ज्यादा भरपूर मात्रा में। तो तुलसीदास जी ने बहुत अच्छे से रामायण में इसका वर्णन किया गया है कि क्षिति जल पावक गगन समीरा और पंचरत्न आदम से। हमारा शरीर जो है पंच तत्व से बना है। और वही जो हमारा जो कुदरती चीज है, जब हम अपने शरीर में डालते हैं तो उसी चीज को हमारी बॉडी पहचानती भी है। तो ये बहुत अनेक रोगों में काम करता है ये दुर्वा घास। इसका जो है, जैसे किसी को खून में इन्फेक्शन है या फिर खून का प्रॉब्लम है या फिर खून अच्छे से प्योरीफाई नहीं है, तो उसमें बहुत अच्छा प्योरीफाई करता है ब्लड को ये। तो इसका जो है 10 ग्राम लेके काढ़ा बना के इसको और उसको उबाल के आपको पीना है। जब आप खाली पेट लेते हैं तो उसको दुर्वा घास को, तो बहुत अच्छे से आपका ब्लड प्यूरिफाई हो जाएगा। किसी को एक्जिमा हो रखा है या फिर ऐसा इन्फेक्शन वगैरह हो रखा है, स्किन डिजीज कुछ भी है, उसमें भी ये बहुत अच्छा लाभ करता है। तीसरा ये है कि आपका जैसे नक्सीर आ गया, किसी का नाक से ब्लड जा रहा है, उसको इसमें इसका रस निकाल के और उसका नाक में 2-2 बूंद डाल दीजिए, तो उसमें बहुत अच्छा लाभ करता है। जो हमारी माता बहन होता है उनको जो सफेद पानी का जो दिक्कत हो जाती है, उसमें भी इसका सेवन जब आप करते हैं काढ़ा बना के, जब इसका 10 ग्राम लेके काढ़ा बना के जब इसको प्रयोग करेंगे तो बहुत उसमें लाभ, अद्भुत लाभ करते हैं। क्योंकि ये कुदरती चीज है, कुदरत ने दिया है, तो कुदरती चीज को हमारा शरीर भी पहचानती है, उसको समझ जाती है कि चलो ठीक है भाई, ये कुदरती चीज है, इसको आने दे। तो इस तरह से आप अनेक रोग में, कुष्ठ रोग में, बहुत सारा जो हमारा लीवर में भी बहुत अच्छा काम करता है। और इस तरह से कई सारे रोग में ये काम करता है। तो इसको आप बहुत अच्छे से प्रयोग करिए और हमारे साथ बने रहें। और इस तरह से वीडियो हम लेके आते रहेंगे आप लोगों के सामने। और अच्छे से प्यार दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और आप पर्सनल कांटेक्ट भी कर सकते हैं हमसे। मेरा नंबर है 8958078714। तो इससे आप व्हाट्सअप संपर्क करते हैं। हम कुदरती तरीके से इलाज करते हैं, तो कुदरती तरीके से इलाज बताते हैं।